Hi, my dear companions. So this video is all about some honest confessions and basically suggestions for UPSC 20 aspirants. I don't want to you to think that I'm utilizing the situation for my own benefit and eventually harm you, because that's not the intention at all. So there are some things which I want to discuss. And I really thank you for giving your time, because I understand how crucial the time is right now. So I'll just keep it short and simple. So as this is the last month, like before the examination, so I will suggest you that you revise your own notes, because I believe that if you're going to give UPSC 2020, then you must have your own notes or your own strategy, because you must have studied something for UPSC 2020. And I believe that last month should be your own. You should stick to it, and you should not depend on some channel or some basically organization. Just depend on what you have studied for all this duration. Solve test papers, because that is the most important thing for prelims. And I will say that if you find that checking the channel helps you, then check channel only in breaks. Like if you are studying continuously and you feel that now you don't want to study through yourself and you want a break from that, then you can check channel and see some video which is going to help you, or some topic which you felt was nicely explained here, you can check that, revise that. But again, it should be done in breaks. Like it should not be your go-to material, if something is already published, that can be your go-to material, but not the material which you're waiting for. I mean you're getting it right. Like if I'm saying that the Lakshmikant series is going on and you're just waiting for the Lakshmikant series to get completed and you will study with that, I don't want you to do that. I want that whatever you want to study, and if you're a UPSC 2020 aspirant, I want that whatever you want to study should be your own plan, and do not wait for the channel, because it may happen that I may not be able to upload that video, and it should not harm you. The intention is to help, not to harm. So I will say that आपको जो भी अच्छा लगा हो चैनल में, कोई भी वीडियो, कुछ भी चीज जो आपको पसंद आई हो, कोई भी वीडियो, वो आप देखो. ठीक है, वो अगर आपका गो टू सोर्स है, वो आप बुकमार्क करके रखो, आपको जब देखना है आप देख लो. लेकिन किसी चीज का वेट मत करना, कि होता है ना कि ये इन्होंने कहा था खत्म होगा, तो उस खत्म नहीं हो रहा है तो हम बैठे हैं कि जब बोलेंगी तब हम पढ़ेंगे उसको. नहीं, आप अपना पढ़ाई कंटिन्यूअस रखो, और आप ब्रेक्स में चेक करो, आपको कुछ भी यूजफुल लगे आप उस चीज को देखिए और गेन कीजिए. ओके, एनीथिंग विच यू गेन हियर शुड बी अ प्लस. इट शुड नॉट बी द वन which you're waiting for. I don't want you to wait. That is all I want to say. Because देखिए, last 1 month है, मेरा भी आपका भी. ठीक है, so it and also जो मैंने realize किया eventually was कि since I'm not a full timer, like full timer in the preparation, full timer for like YouTube, तो obviously मेरे time slots खुद इतने occupied होते हैं कि उसमें whatever I was doing was like, वो depend कर जाता है situation पे, मेरे office work and everything. So again, last month है, so it is hectic for me as well, because I also need to revise a lot of things, plan a lot of things, and believe it or not, but YouTube takes a lot of time. I mean, you need to prepare the PPT, and then you need to make the video, publish it. So it takes a lot of time, and again, time is money right now. So I just cannot I don't want to invest somewhere which I regret later, so this time is, I think, very crucial. I will not say that I'll not publish anything in this duration, but again, that is something which you cannot wait for. It may happen that I am not able to publish. If I feel that I'm underperforming in my studies, I'll give my time there, not in YouTube. Okay, so I'll be very honest here. मैं आज अगर YouTube में time देके अपनी पढ़ाई खराब कर लेती हूँ तो वो रिग्रेट होगा मुझे, और मैं फिर खुशी से यहाँ पे कंट्रीब्यूट नहीं कर पाऊंगी, विच इज नॉट द इंटेंशन. सो मैं चाहती हूँ कि आप अपना जो भी पढ़ाई कर रहे थे, आप उस चीज को कंटिन्यू कीजिए. चैनल पे जो भी आएगा, अगर आपको लगता है कि ये इन्होंने अच्छा बताया, तो आप वो देख लीजिए. अगर आपको लगता है कोई नया टॉपिक आया, आपने देखा कि चैनल में ये पब्लिश हुआ, एंड यू फील कि हाँ ये देखा जा सकता है, 15 मिनट दे सकते हैं, आधा घंटा दे सकते हैं, डू दैट. ओके, अपने ब्रेक्स में देखिए, बट ऐसा नहीं कि आप वही चीज के लिए वेट कर रहे हैं, वो मत कीजिए.
एंड लास्ट में मैं यही कहना चाहूंगी दैट सी आई रियली ट्राइड माई बेस्ट एंड आई एम रियली रियली सॉरी. एंड मतलब मैंने बहुत सारे प्लान्स बनाए और मुझे लगा था कि मैं कर पाऊंगी, बट आई थिंक बहुत इन्फ्लेटेड प्लान्स थे. एंड वील टॉक अबाउट दिस लेटर, अब ये टाइम नहीं है ये डिस्कस करने का. यू नो आई हैव बीन वेरी बैड एट प्लानिंग, आई एल कन्फेस दैट. सो या बट माई इंटेंशन इज ऑलवेज टू हेल्प, नॉट हार्म यू. एंड दैट इज वाई आई केम अप विद दिस वीडियो, बिकॉज आई वॉज सीइंग सम कॉमेंट्स वेयर दे वर सेइंग दैट प्लीज यू नो लक्ष्मीकांत सीरीज कंप्लीट कराइए. एंड आई विल से दैट बच्चा आई एम जस्ट टेलिंग यू दैट आप मेरा वेट मत करिए, आई विल ट्राई. मैं हो सके तो हो सकता है कि शायद मैं प्रिलिम्स के पहले लक्ष्मीकांत खत्म करा दूँ, बट दैट इज नॉट यू यू नो समथिंग यू शुड वेट फॉर. ठीक है, आप प्लीज अपनी पढ़ाई कीजिए. मैं नहीं चाहती कि आपका मेरे वजह से कुछ हार्म हो जाए, आप मेरे वेट में बैठे हों और मैंने अपलोड ही नहीं किया, तो मैं नहीं चाहती कि ऐसा कुछ करे. कि देखिए, क्योंकि देखिए कोई भी चीज़ है ना, वो फुल टाइम चीज़ें रिक्वायर करती है. मतलब अगर मैं आपको कुछ सर्विस देने का कोशिश करूं तो वहां पे भी मुझे फुल टाइम इन्वेस्ट करके देना पड़ेगा, तभी वो चीजें कंप्लीशन की तरफ पहुंचती है. लाइक मेरी प्लानिंग वॉज वेरी प्रॉपर, यू नो अगर वैसे देखे तो. मतलब इन्फ्लेटेड प्लान्स में बनाती हूँ मुझे पता है, बट इट कुड बी डन अगर मैं फुल टाइमर होती. ठीक है, लेकिन फुल टाइमर होने में और जॉब के साथ प्रिपरेशन करने में, फिर यूट्यूब, मतलब तीन चीजें एक साथ, सो इट इज टेकिंग लाइक हार्ड टोल. और मुझे एक चीज और लगता है कि यू नो हो सकता है मैं 2020 एस्पिरेंट्स को हाँ यू नो हेल्प नहीं कर पाई, लेकिन हो सकता है जो 2021 एस्पिरेंट्स हैं उनको जरूर मेरे चैनल से मदद मिल जाएगी, बिकॉज देर इज अ लाइक यू नो लॉन्ग टाइम फॉर देम एंड माई चैनल इज गोइंग टू बी कंटिन्यूअस. तो हो सकता है कि हम 2021 तक अच्छे से चैनल को कवर अप कर पाए, मटेरियल सही से स्टडी मटेरियल आ जाए चैनल पे तब तक. तो मैं इमिडिएटली थोड़ा सॉरी फील कर रही हूँ, लेकिन मैं चाहती हूँ कि इवेंचुअली जो भी यहाँ से लोग जाएं उनको मदद मिले, जो भी लोग मेरे साथ हैं इस जर्नी में उनको हेल्प हो, ना कि वो हार्म हो जाएं मेरे प्रोसेस में. तो इसीलिए अगर आप 2020 एस्पिरेंट्स हैं तो मैं बोलूँगी आप अपनी प्रिपरेशन के साथ चलिए, और चैनल में बस ब्रेक्स में आइए और जो भी आपको यूजफुल लगे वो देखिए. ओके, वही एनीथिंग विच यू गेन योर शुड बी अ प्लस. लेकिन अगर आप 2021 एस्पिरेंट्स हैं तो आप अपनी पढ़ाई के साथ कंटिन्यू कर सकते हैं, लेकिन आप चैनल जो है उसके पढ़ाई के साथ भी चलती रहिएगा, बिकॉज इवेंचुअली 2021 तक अच्छी खासी चीज़ें कवर हो जाएंगी. इट विल रियली हेल्प यू. तो 2020 क्योंकि अभी तुरंत है, तो इट इज़ लाइक वेरी इंपॉर्टेंट दैट एवरीबडी इज़ ऑन राइट ट्रैक इंक्लूडिंग मी. सो ऑल द बेस्ट फॉर यूपीएससी 2020 एंड लेट्स सी, फिंगर्स क्रॉस्ड वी ऑल डू वेल. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो एंड आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो.